सोमालिया देश से करीब 250 किलोमीटर दूर और यमन देश से करीब 340 किलोमीटर दूर इंडियन ओशन में एक आइलैंड है सोकोट्रा नाम का। और यह आइलैंड किसी साइंस फिक्शन फिल्म से कम नहीं है जो एलियन की प्लैनेट की याद दिलाता है। और ये आइलैंड इतना आइसोलेटेड है कि यहाँ इस तरीके के प्लांट पाए जाते हैं जो दुनिया में कई और जगह नहीं पाए जाते। और सबसे अजीब दिखने वाला ये प्लांट है जिसे देखकर ऐसा लगता है कि जैसे कि किसी एलियन का प्लेन यहाँ पर अटक गया है। इसे रेयर ड्रैगन ब्लू ट्री कहा जाता है। इसके अलावा यहाँ पर ऐसे पोमोग्रेनेट प्लांट पाए जाते हैं जो दुनिया में कई और नहीं पाए जाते। इसके पीछे सिंपल सा रीजन ये है कि ये आइलैंड दुनिया का वन ऑफ द मोस्ट ऐसा प्लेसेस है जहाँ पर बेडून कल्चर के 40,000 लोग रहते थे जो मेनली हंटिंग और फिशिंग करते थे। यहाँ बोली जाने वाली भाषा सोकेट्री लैंग्वेज है, एक ऐसी लैंग्वेज जो बोली जा सकती है लेकिन लिखी नहीं जा सकती। हालांकि इनकी ऑफिशियल लैंग्वेज अरेबिक है क्योंकि ये येमेन का पार्ट है।